ये बच्चे एक से घुमाते हैं ना, इसलिए तो चल जाते हैं। जरूर है बस साइड एरिया कोरंगई या न्यू कराची नाजमाबाद कोरंगी लांडी इसकी बॉडी NP42 जैसी है। अच्छा, ये नोरिनको कंपनी का है, हाई लिंक वाला। कितने मैगजीन का है ये? यार ये 15 होगा। 15 है, नहीं 15 हाँ 15 होगा। हाँ 15। लेकिन इन्होंने मैगजीन अब चेंज कर दिया ना, चेंज कर दिया मैगजीन, कट नहीं है ना। ये कितने का है? ये पिस्टल, ये हम बेचते हैं 88।